अगर आपको बैक पेन या साइटिका की तकलीफ़ है तो हमेशा कॉफ़ या स्नीज़ यानी छींकते और खांसते समय आगे की तरफ छींकिए या खांसिए ऐसे। यूजुअली हम नीचे की तरफ करते हैं, जिस पे ये करने पर एब्डोमेन या फिर बैक पे अल्टीमेट प्रेशर आता है, और आगे की तरफ खांसने पे हमें बैक पे प्रेशर नहीं आएगा, तो आपकी जो तकलीफ़ है उसमें सुधार आ सकता है। सो ऑलवेज रिमेंबर कि कॉफिंग या स्नीजिंग हमेशा ऐसे होनी चाहिए, ऐसे नहीं।